तो गाइस ये है मेरे घर का एलईडी बल्ब जो कि अचानक बंद हो गया था और इसे खोल के देखने के बाद मुझे पता लगा कि इसके एलईडी वाले प्लेट से एक वायर छूट गया है। तो चलो सबसे पहले इसे सोल्डिंग कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं ये जलता है कि नहीं। तो गाइस अभी मैंने अपने सोल्डिंग मशीन को गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए और गाइस अब मैंने इसे सोल्डिंग कर लिया है। तो चलिए अब इसे लगा कर देखते हैं कि ये जलता है कि नहीं। तो इस बल्ब को मैं इस लैंप में लगा कर चेक करने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसका बल्ब निकाल लेते हैं। पहले वाला बल्ब तो हमने निकाल लिया। चलो अभी इस रिपेयर किए हुए बल्ब को लगा के देखते हैं। तो आप सब देख सकते हो कि हमारा बल्ब बिल्कुल अच्छे तरीके से जल रहा है। ऐसा ही और वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर कर लेना।